السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأنا أشهد أن محمدًا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلنا
نفس زائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال النبي صلى الله عليه وسلم أكسروا هازم اللذة عن الموت صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آدمی کا جسم کیا ہے جس پہ شیطان ہے جہاں آدمی کا جسم کیا ہے جس پہ شیطان ہے جہاں ایک مٹی کی عمارت ایک مٹی کا مکان خون کا گارا ہے اس میں اور اینٹیں ہیں ہڈیاں خون کا گارا ہے اس میں اور اینٹیں ہیں ہڈیاں چند سانسوں پہ کھڑا ہے یہ خیالی آسمان اور موت کی پر زور آندھی اس سے جب ٹکرائے گی موت کی پر زور آندھی اس سے جب ٹکرائے گی دیکھ لینا یہ عمارت ٹوٹ کے گر جائے گی دلا غافل نہ ہو یکدم دلا غافل نہ ہو یکدم یہ دنیا چھوڑ جانا ہے بغیچے چھوڑ کر خالی زمین اندر سمانا ہے دلا غافل نہ ہو یکدم یہ دنیا چھوڑ جانا ہے بغیچے چھوڑ کر خالی زمین اندر سمانا ہے عزیزو یاد کرو وہ دن جو ملک الموت آئے گا عزیزو یاد کرو وہ دن جو ملک الموت آئے گا نہ جائے ساتھ تیرے کوئی اکیلے تو نے جانا ہے نہ جانے نہ جائے ساتھ تیرے کوئی اکیلے تو نے جانا ہے بغیچے چھوڑ کر خالی زمین اندر سمانا ہے دلا غافل نہ ہو یکدم یہ دنیا چھوڑ جانا ہے نہ بیلی ہو سکے بھائی نہ بیٹا باپ تے مائی نہ بیلی ہو سکے بھائی نہ بیٹا باپ تے مائی کیا پھرتا ہے سودائی کیا پھرتا ہے سودائی عمل نے کام آنا ہے
दिला गाफिल ना हो यकदम, ये दुनिया छोड़ जाना है, बगीचे छोड़ कर खाली जमीन अंदर समाना है। फरिश्ता रोज करता है मुनादी चार कोनों पर, फरिश्ता रोज करता है मुनादी चार कोनों पर, महला उचे आवाले तेरा कबरी ठिकाना है, महला उचे आवाले तेरा कबरी ठिकाना है। दिला गाफिल ना हो यकदम, ये दुनिया छोड़ जाना है, बगीचे छोड़ कर खाली जमीन अंदर समाना है। वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों और दोस्तों, काबले सद एहतराम नहायत ही मुअज्जज़ात मुकर्रमात परदानशीं मेरी इस्लामी माओ और बहनों, हर किस्म दी हमदो सना अल्लाह वहदहू ला शरीक दी जाते बबरकत वास्ते, दरोदो सलाम इमामुल अंबिया खतीबुल अंबिया आमिना दे लाल पैकरे हुसनो जमाल सारी कायनात दे सरदार साहिब शर्फो कमाल इमामुल हुदा शम्सु जोहा बद्रुद्दोजा वालिय बतहा अंजमे तोहा काबाए कौसैन औ अदना सैयदना हजरत जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी जात गिरामी ते। वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों और दोस्तों, नहायत ही अदबो एहतराम दे लायक इज्जत मुआब हाजी अजीज़ रहमान साहब दी मुहब्बत और प्यार दे हवाले नाल तुसा हबाब नाल मुलाकात दा शर्फ हासिल होया है। दुआ करो अल्लाह ताला इस मस्जिद इंतजामिया और खसूसन हाजी साहब नू अल्लाह ताला सेहत वाली ईमान वाली अमल वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए, उची आमीन कह दो। हजरात जीवाकार, अज दे इस खुतबा जुमातुल मुबारक दे मुख्तसर टाइम दे अंदर मैं फिक्रे आखरत दे हवाले नाल और कबर दी तैयारी दे हवाले नाल चंद गुजारशात अर्ज करनिया ने। अल्लाह को दुआ है कि अल्लाह सही बयान करन दी तौफीक अता फरमाए और अल्लाह सानू सारियां नू फिर सुन सुना के उदे ते अमल करन दी भी तौफीक अता फरमाए। हजराते जीवकार, इंसान दी फितरत है कि जदों इंसान ने एक शहर तो दूसरे शहर जाना होए उत्थे जाण वास्ते तैयारी करता है। मसलन समुद्री जाना, जड़ां वाले जाना, गुजरां वाले जाना या कि दूसरे शहर अंदर जाना है तो बंदा उत्थे जाण वास्ते तैयारी करता, फिर जिथे जाना उत्थों दे हालात मलूम करता, उत्थे गर्मी है सर्दी है उस हवाले नाल तैयारी करके जाता। हजराते जीवकार, अज मैं एक ऐसे सफ़र के हवाले नाल गल करनी है जिस सफ़र ते असां सारिया ने जाना और उस सफ़र बड़ा कठिन है, बड़ा मुश्किल सफ़र है और उदे वास्ते असी तैयारी करनी है। तैयारी तो बगैर गल नहीं बननी। दुनिया के अंदर जड़े सफ़र ने बंदा तैयारी ना भी करे, हजरात रस्ते अंदर कोई मुआवन मिल जाता है, कोई साथी मिल जाता है, वो साड़ी मदद कर देता है, लेकिन जेड़ा मेरा ते तेरा एक सफ़र आने वाला है उत्थे मेरा तेरा कोई साथी नहीं होएगा, कोई मुआवन नहीं होएगा। असी उस सफ़र वास्ते तैयारी करके जाना है, जिथे जाना है उत्थे दा जिसों जा मौसम है असी उदे मुताबक तैयारी करके जाना है। हजराते जीवकार, तीन चीज़ा लाजम मलजूम ने। पहले नंबर ते मौत है, दूसरे नंबर ते कफन है, फिर कबन है कबर है। ये दो चीज़ा जड़िया ने ये जरूरी ने। तीसरी अंदर शक है, यानी मौत भी बरहक है और कबर भी बरहक है, लेकिन कफन अंदर शक है।
मौत और कब्र इन्हों दोवों के मुतलक में चंद गुजारशात अर्ज करनिया ने। अल्लाह सही बयान करन दी तौफीक अता फरमाए। हजरात जीवाकार, दुनिया कायनात के अंदर जितने मसले ने सारिया के अंदर इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन मौत एक ऐसा मसला है जिदे अंदर किसी का कोई इख्तलाफ नहीं। ना बहुतिया दलीलों की लौड़ है, ना मुनाजरिया की लौड़ है। अल्लाह के कुरान का अटल फैसला है। और कुरान जरा ध्यान तवज्जो ना समात फरमाते जाना। अल्लाह जुल जलाले वाली कराम ने मौत के मुतलक की ऐलान फरमाया। आइए जरा अल्लाह का कुरान समात फरमाना। अल्लाह जुल जलाले वाली कराम फरमाते ने, ए मेरे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सोने इन्हां लोगों के सामने इस दुनिया की हकीकत खोल के बयान कर दियो ना। अल्लाह जी किस अंदाज नाल बयान करनी है? फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा फमन ज़ुहज़िहा अनिन्नार व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ व मल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। अल्लाह दा कुरान ऐलान कर रहा है। फरमाया सोनिया ऐलान कर दियो, हर जान ने मौत दा जायका चखना है, हर नफ्स ने मौत दा जायका चखना है। कोई जीरू ऐसी नहीं जिन्हें इस दुनिया अंदर हमेशा हमेशा रहना होए। सारिया ने अपने टाइम दे मुताबिक दुनिया फानी तो चले जाना है। वेंदे नहीं जे असी रोज़ जनाजे पढ़ने, रोज़ ऐलानात सुनने, रोज़ पोस्टा वेखने, और इन्ना चंद दिनों के अंदर वेख्या नहीं जे कितने बड़े बड़े शुयूख दुनिया तो चले गए ने। कह तो रजाल दा जमाना आ गया है, बड़े बड़े आलमे दीन दुनिया तो चले गए ने। हजराते जीवाकार, ये सारिया निशानियां ने मेरे तेरे वास्ते। जे बड़े बड़े शेख नहीं रहे, बड़े बड़े आलम नहीं रहे, मैं तू भी नहीं रहना। कुरान का अटल फैसला फरमाया कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। सोनिया कह दो, हर जान ने मौत दा ज़ायका चखना है, हर नफ्स ने मौत दा ज़ायका चखना है। एक अरबी दा शायर बड़ी प्यारी गल करदा, फरमांदे ने अल मौतु कादुन कुल्लु नफ्सिन शारिबुहा वल कब्रु बाबुन कुल्लु नफ्सिन दाखिलुहा। आंदे ने मौत एक ऐसा प्याला है जेड़ा हर किसे ने पी के रहना है, और कब्र एक ऐसा दरवाजा है जिदे विचों हर किसे ने गुजर के रहना है। ये दो चीज़ां इन्हां दे नाल लाजमी सानू सारियां नू पाला पैण वाला है। ये मौत हर हाल दे अंदर आके रवेगी, कोई भी इस मौत तो बच नहीं सकता। दुनिया ए फानी मेरे दोस्त प्यारे जी, और दुनिया अंदर जी लगा के बैठन वाले आ और ये समझन वाले आ कि लोग दुनिया तो जा रहे ने, मैं नहीं जाना। हजराते जीवाकार जरा गौर करते जाना, कुरान कह रहा कुल्लू नफ्सिन, हर जान ने हर नफ्स ने जिदे विच जान है उन्हें दुनिया तो जाना ही जाना है। हजराते जीवाकार आंदे ने, दुनिया है फानी मेरे दोस्त प्यारे जी, इथे ना रहे साडे नबी सुहारे जी, इथे ना रहे साडे नबी सुहारे जी। मौत आवाजा तेनू नित पई मारे जी, कब्र है हर दिन कर दी कई बार पुकारियां, बेड़ा मोहम्मद वाला लैंदा पे तारियां, जिसने है जन्नत जाना कर लो तैयारियां। ओए कब्र अंधेरी डाडा डर पे आमदा,
ओए एक कबर जेड़ी है ये किसे गिफ्ट सेंटर दा नाम नहीं, एक कबर किसे शॉपिंग मॉल दा नाम नहीं, एक कबर किसे दुनिया दे पार्क दा नाम नहीं। एक कबर दे अंदर बड़ी वहशत होएगी, कबर दे अंदर बड़ी दहशत होएगी, इहदे अंदर बड़ा अंधेरा होएगा। उस कबर वास्ते रोशनियां दा इंतजाम तू आप करके लैके जाना है। ये गल ज़ेहन विच रख लै, कबर है अंधेरी डाडा, डर पिया आमदा, कुरान नहीं पढ़िया जिस साथी बन जावना, कुरान नहीं पढ़िया जिस साथी बन जावना, कबर दे विच होण सख्त खवारियां, बेड़ा मोहम्मद वाला लैंदा पिया तारियां, जिसने है जन्नत जाना कर लो तैयारियां, जिसने है जन्नत जाना कर लो तैयारियां। ओए नेकी न कीती जिस दा बिस्तर बिछावना, सदका ना कीता जिस दा खर्च बनावना, नेकी न कीती जिस दा बिस्तर बिछावना, सदका ना कीता जिसने खर्च बन जावना, तहज्जुद ना पढ़ी जिस दा बल्ब जगावना, तहज्जुद ना पढ़ी जिस दा बल्ब जगावना, कबर दे विच होण सख्त खवारियां, गफलत दी नींद सौके रातां गुजारियां, बेड़ा मोहम्मद वाला लैंदा पिया तारियां, जिसने है जन्नत जाना कर लो तैयारियां। कुरान कह रहा है कुल्लू नफ्सिन ज़ाइकतुल मौत, हर जान ने मौत दा ज़ायका चखना है, हर नफ्स ने मौत दा ज़ायका चखना है। अगे अल्लाह पाक फरमांदे ने वा इन्नमा तो वफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, और क़यामत वाले दिन पूरा पूरा अजर दिता जाएगा, पूरा पूरा बदला दिता जाएगा। जे तू नेक है तेनू नेकी दी जज़ा मिल जाएगी, जे तू गुनाहगार है तेनू गुनाहां दी सज़ा मिल जाएगी। ओ सारियां नू इको तकड़ी दे वटियां अंदर नहीं तोलिया जाएगा। एक ते ओ बंदा है जेड़ा जनाब तहज्जुद दे टाइम करों उठदा है, डिगदा टहिंदा ठुड्डे खांदा मस्जिद विच पहुंचदा है, ठंडे पानी नाल वुजू करदा है, मस्जिद दियां सफां ते खड़ा हो जांदा है, आसमान वल मुंह करके आंदा है, मेरे कोल ऐ बांदे अंबार अल्लाह, मेरे कोल ऐ बांदे अंबार अल्लाह, तेरी सिफत सत्तार गफार अल्लाह, तेरी ठाठ रहमत दी बदियां नू दोवे, मेरे जे आसी क्यों बे आस जावे, गुनागार आजज हां बेकस बेचारा, मगर तेरी रहमत दा मौला सहारा, मैं हर वेले तेरे दवारे तो मंगा, तू देंदा ना थके मैं मंगदा ना संगा, मेरी हर वेले एहो इल्तिजा है, मैं बंदा हां तेरा तू मेरा इलाह है, कबर दे अजाबों भी कर दई आसानी, तेरी मेहरबानी तेरी मेहरबानी, महशर दी गर्मी भी नेड़े
ना आए। जाम साकी ए कौसर ओ बर बर पिलावे। हर वेले अल्लाह करा मैं दुआवा के आमत नू हसदा मैं जन्नत नू जावा। ए बंदा मस्जिद दियां सफा ते खड़िया है अल्लाह दे कोलों दुआवा करदा है पिया। लंबे लंबे क्याम करदा है नमाज तहज्जुद अदा करदा है फिर नमाज फजर भी अदा करदा है। ते एक बंदा होए जिन्हें कदे जुमे वाले दिन भी मस्जिद का दरवाजा लंघ के नहीं वेख्या। पांच नमाजा ते दूर दी गल ए साल बाद बस ईद पढ़न वास्ते ही बड़ा औखा टाइम कढ़दा है। इन्हां दोवां नूं इक्को तकड़ी दे वटे अंदर ते नहीं ना तोलिया जाना। और जेड़ा नमाजी है परहेजगार तहज्जुद गुजार ओनू नेकी दी जजा मिलेगी। ते जेड़ा बेनमाजी वाली जिंदगी गुजारन दे आए जेड़ा गुनाह दी दलदल अंदर फनस के जिंदगी गुजारन दे आए जेड़ा रिश्वतां खा के जिंदगी गुजारदा है पिया जेड़ा घट तोल के जिंदगी गुजारदा है पिया ओनू इन्हां गुनाहां दी सजा मिल जाएगी। अल्लाह पाक फरमांदे ने पूरा पूरा बदला दिता जाएगा। हजरत जीवाकार इस वास्ते मौत विच कोई शक नहीं मौत हर हाल दे अंदर आके रहेगी। बड़े बड़े दुनिया ते आए ने बड़े बड़े दुनिया तो चले गए ने बड़े बड़े नेक भी आए ने बड़े बड़े बद भी आए ने पर दुनिया दे उत्ते किसे ने भी पक्का डेरा नहीं लाया। सारे ही गिनती दे सा पूरे करके दुनिया तो जा रहे ने। हजरत जीवाकार जरा गौर कर दे जाना मैं तेनू दसा अल्लाह दे पाक पैगंबर अलैहि सलातो वसलाम ने अपने हत्थां दे नाल किनियां मयतां उठाइया ने। अगर किसे ने ना मरना हुंदा मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलाम दे खानदान विचों कोई ना मरदा। आ मैं तेनू दसा अल्लाह दे पाक पैगंबर अलैहि सलातो वसलाम दी गोद दुनिया दी तमाम जिन्नियां भी सेफ्टी वालियां जगह ने मेरे पैगंबर दी गोद सब तो महफूज जगह है। लेकिन मेरे पैगंबर दा बेटा हजरत इब्राहिम मेरे आका ने अज करके अपने बाजुआ ते उठाया है। ते मेरे पाक पैगंबर अली सलाम अपने बेटे दे चेहरे वाल वेखण डए ने। मेरे नबी दा ए बेटा 18 महीनिया दी उम्र नूं पहुंच गया है। ते जानदे हो ना मेरे पैगंबर ने किन्नियां महरूमियां देखियां ने। बाप मेरे पाक पैगंबर अली सलाम ने वेखिया कोई नहीं। अजे मेरे नबी दी उम्र 6 साल होई है। मेरे पैगंबर दी मां भी दुनिया तो चली गई है। हजरते जीवकार इन्नियां महरूमियां देखियां ने। अज मेरे पैगंबर दा बेटा 18 महीनियां दी उम्र नूं पहुंच गया है। मेरे नबी ने किन्नियां आसां लाइयां होणगियां किन्नियां उम्मीदां वाबस्ता कीतियां होणगियां पर मेरे पैगंबर दा बेटा बीमार हो जांदा है। आका ने इंज करके अपने बाजुआं ते उठाया है। मेरे पैगंबर दियां नजरां अपने बेटे दे चेहरे ते पै रहियां ने। जिवें जिवें मेरे पैगंबर दे बेटे दे चेहरे दा रंग बदलदा है मेरे पैगंबर दे चेहरे दा रंग भी उवें बदलदा जा रहा है। वेंदियां वेंदियां मेरे आका अली सलाम दा 18 महीनियां दा बेटा आका दी गोद अंदर ही दुनिया फानी नूं छोड़ देंदा है। मेरे पाक पैगंबर अली सलाम दा बेटा फौत हो जांदा है। मेरे आका दियां अखां विचों आंसुआं दियां लड़ियां लग जांदियां ने। आंसू निकलदे ने बेटे दे चेहरे ते गिरदे ने। हजरात सहाबा कहिंदे ने सोणिया लोगां दे आंसू पूंजण वाला अज आप ही रोई जा रहा है। लोगां नूं दलासे देण वाला अज आप ही परेशान हो गया है। मेरे आका फरमांदे ने ये अखां दा रोणा ते अल्लाह दी रहमत होया करदा है। ते मेरे आका फरमांदे ने बेटा इब्राहिम मैनू तेरी जुदाई दा गम बड़ा है मैनू तेरी जुदाई दा सदमा बड़ा है पर मैं अपनी जुबान विचो लफज ओ ही कहांगा जिदे नाल अरशां वाला रब राजी हो जाए। आका कहिंदे ने इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह
दी चीज सी अल्लाह ने अपने कोल बुला ली है। हजरत जीवकार जरा गौर कर दे जाना, मेरे पाक पैगंबर सलातो वसलाम दी उम्र 6 साल है। आमिना दे लाल अली सलाम अपनी मां आमना दे नाल अपने वालिद अब्दुल्ला दी कबर तो होके वापस आ रहे ने। रस्ते विच आउंदिया मुकामे अबवा ते आके आमिना दे लाल अली सलातो वसलाम दी मां दी तबीयत खराब हो जाती है। अम्मा जी आमना बीमार हो जांदिया ने। वेंदिया वेंदिया इतना शदीद बीमारी ने हमला कर दिता है। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम अपनी मां दियां हर तरह दियां खिदमतां करदे ने। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम अपनी मां दे कोल बह जांदे ने ते मां आमना ए जनाब उम्मे अमन नूं कहिंदी है, नी उम्मे अमन मेरा बेटा ते अगे यतीम है, पर मैनूं इंज लगदा है जिवें मेरे बेटे नूं दोरियां यतीमियां वाले सदमे बर्दाश्त करने पै जाने ने। ए गल मेरे मुस्तफा ने सुनी है, मेरे आका दियां अखां भी डुल पैंदियां ने, आका रो पैंदे ने ते मेरे पाक पैगंबर सलातो सलाम दे वेंदियां वेंदियां मां मौत दे लुकमे लुकमा बनदी है पई, मौत दे मुंह विच जा रही है ते जांदियां जांदियां मां मेरे पाक पैगंबर सलाम दे सामने की कहिंदी है, आंदी है मक्का दूर ते दूर मदीना ते खैशा खबर न कोई, विच परदेस मुकद्दर वाली अज बात बराबर होई, वेखना आसान नसीब ना होया ते तेरा बुलंद सितारा, वेख गया ना तेरी सूरत तेरा बाप प्यारा। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो सलाम ने 6 साल की उम्र के अंदर अपनी मां नूं कबर अंदर दफना दिता है। हजरत जीवकार अगर दुनिया ते रहना हुंदा, मेरे नबी दा बेटा दुनिया ते रहिंदा, मेरे नबी दी मां दुनिया ते रहिंदी, हजरत जीवकार पता है लगदा है दुनिया ते किसे ने भी नहीं रहना, सारिया ने दुनिया फानी नूं छोड़ करके चले जाना है। क्योंकि कुरान कह रहा है, फरमाया कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजह रब्बी का जुल जलाल वल इकराम। अल्लाह पाक फरमांदे ने हर चीज ही फानी है, हर चीज ने दुनिया छोड़ करके चला जाना है, बका सिर्फ अल्लाह दी जात नूं है। सारी दुनिया फानी है, अमीर भी फान है, गरीब भी फान है, बड़ा भी फान है, छोटा भी फान है, अल्लाह दे गुनाहगार बंदे भी फान ने, नेकोकार भी फान ने, सारे ही फान ने, सारियां ने फना हो जाना है, बका सिर्फ अल्लाह दी जात नूं है। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दे आपने फरमाया अक्सरो हाजिम लज्जती यानिल मौत, मेरे आका फरमांदे ने लज्जतां नूं तोड़ देन वाली मौत नूं कसरत नाल याद करिया करो। ये मौत लज्जतां तोड़ देंदी है, ये मौत हसदियां वसदियां घरां नूं चीखां दे अंदर तब्दील कर देंदी है, ये मौत मापियां कोलों बेटे खो के लै जांदी है, ये मौत बेटियां कोलों मावां खो के लै जांदी है, ये मौत जड़ी है ये मावां कोलों बेटे खो के लै जांदी है, ये मौत जड़ी है ये शागिर्दां दे कोलों उस्ताद खो के लै जांदी है, ये अवाम दे कोलों बड़े बड़े खतीब खो के लै जांदी है, ये मौत जड़ी है हसदियां वसदियां घरां नूं बर्बाद करके चली जांदी है। चल वेख कबर दी वादी नो आबादियां दी बर्बादी नो, चल वेख कबर दी वादी नो कब्रस्तान जाया कर, जाके वेखिया कर, ए बड़े बड़े शहनशाह लेटे ने, ए बड़े बड़े चौधरी लेटे ने। हजरत जीवकार एक कबर बड़े शहनशाह दी है, एक मंगते फकीर दी कबर है, दोवां दी कबर
इको जाइए साडा सारिया का ओ कर असी सारे कबर का माल बैठे हाँ। हजराते जीवकार कबर अंदर जाके डेरे लाने ने, कब्रस्तान जाया कर अपनी आखरत नू याद करया कर, इन्हां कबरां वल वेख के इबरत हासिल करया कर। ये कबरां ते मेरे तेरे वास्ते इबरत दा निशान ने, ये मेरे तेरे वास्ते इबरत दा निशान बनिया बैठिया ने। जिवें ओ दुनिया दे रहण वाले सोचदे सी असां दुनिया तो नहीं जाना, लेकिन अज कबरां अंदर जाके सुते ने। एक टाइम आने वाला है साडी भी चार पाई उठनी है, इन्हां मस्जिदां दे अंदर साडे जनाजे दा ऐलान भी हो जाना है, मैयत दा ऐलान हो जाना है। इस वास्ते कब्रस्तान जाया कर, चल वेख कबर दी वादी नू, आबादियां दी बर्बादी नू, चल वेख कबर दी वादी नू, आबादियां दी बर्बादी नू, छड दुनिया दे गम शादी नू, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, इत्थों कल्ले हो गए जोड़े नी, कईयां मापिया ने मुख मोड़े नी, कईयां हाथी पुत्र तोरे नी, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, कर याद कबर दियां कंधां नू, रख याद कफन दियां बंदां नू, छड जाना ही जनफर जंदा नू, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं मौत किसे नू छोड़ दीजे, चुन चुन के कलियां तोड़ दीजे, रुख प्यारियां वल्लों ए मोड़ दीजे, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह दा कुरान कह रहा है, ऐना मा तकूनू युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरुजिम मुशय्यदा। अल्लाह फरमांदे ने बड़े बड़े महफूज महल्लां अंदर जाके छुप जाओ, बड़िया बड़िया मजबूत गारां अंदर जाके पनाह लै लो, बड़िया बड़िया मजबूत किलिया अंदर जाके छुप जाओ, लेकिन मौत उत्थे भी आके तुहानू दबोच लवेगी, मौत उत्थे भी आके पकड़ लवेगी। आ वेख्या नहीं जे लाहौरों जहाज परवाज करदा है, कराची दी तरफ जा रहा है, ओ जिहड़े जहाज दे मुसाफर ने किन्ने अरमान लैके जहाज विच बैठे होणगे, कईयां ने अगे टैलीफोन कीते होणगे, कोई कहिंदा होएगा अबू जी मैं आ रहा वां, अम्मी जी मैं आ रहा वां, भाई जी मैं आ रहा वां, कईयां ने टैलीफोन करके इतला कीती होएगी सानू एयरपोर्ट ते आके लै जाओ। हजराते जीवाकार क्या उन्हां नू पता सी मौत साडे सर ते मंडला रही है, असा इस जहाज तो नीचे जिंदा सलामत नहीं उतरना, किन्ने अरमान लैके जहाज विच बैठे होणगे, सफर करदे होणगे, इस सफर दे अंदर मावां अपणियां बच्चियां नाल प्यार भी करदियां होणगियां, पर उन्हां मावां नू की पता सी इह प्यार अज आखरी प्यार बन जाणा है, उन्हां बेटियां नू की पता सी बाप नाल अज दी गुफ्तगू आखरी गुफ्तगू बन जाणी है, उन्हां नू की पता सी अज असी जिंदा सलामत नीचे नहीं उतरना। हजराते जीवकार जहाज अपने जगह मुकाम ते पहुंच गया है, उतरना चाहता है, लेकिन फिर परवाज करता है, आसमान तो आवाज आई होएगी, तेरे उतरन दे टाइम खत्म हो गए ने, हुण तुसां जमीन ते उतरना है पर जिंदा सलामत नहीं उतरना, तुहाडे जिसम सलामत जमीन ते नहीं उतरनगे, बल्कि तुहाडे जिसम दे टुकड़े ते बोटियां होके जमीन ते जाणगियां। वह भी तो इंसान ही सी ना, क्या उन्होंने सोचा होएगा कि साड़ी मौत इस हाल में आ जाएगी। इस वास्ते मेरे आका ने फरमाया, मौत नू कसरत नाल याद करो, ये समझो कि मौत हर टाइम साढ़े सर ते मंडला रही है, ये अल्लाह ने जिंदगी दे चंद सांस दिते ने, गिनती दे साह दिते ने, जदों गिनती पूरी हो गई हजराते जीवाकार, ये जरूरी नहीं कि वह सावां की गिनती जाके बुढ़ापे अंदर ही पूरी होए, वह गिनती बचपन में भी पूरी हो सकती है, जवानी में भी पूरी हो सकती है, बुढ़ापे में भी पूरी हो सकती है, जदों जिंदगी दे साह जिहड़े अल्लाह ने गिनती दे तेनू अता कीते ने, जिस गली अंदर वो साह पूरे हो गए,
इन्ना अजलल्लाह इज़ा जा लायो अखर, फिर एक मिनट का भी टाइम नहीं मिलना, ना एक मिनट अखीर होएगी, ना देर होएगी, ना जल्दी होएगी। जदों मौत आ जाएगी फिर तेनों मौत दे मुंह विचों कोई भी नहीं बचा सकता। इस वास्ते आका फरमांदे ने कसरत नाल मौत नूं याद करिया करो। और मौत नूं याद करन दा मतलब ये नहीं कि मौत मौत दी तस्बीह करनी है, बल्कि मौत नूं याद करन दा मतलब ए वे मौत वास्ते तैयारी करनी है। नमाजां पढ़िया कर, कुरान पढ़िया कर, सदके करिया कर, खैरात करिया कर, हजरते जीवाकार गरीबां नाल तावन करिया कर, ए मौत दी तैयारी है। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम दे कोल एक परवाना आया, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रवायत बयान करदे ने, अंसारी सहाबी आमिना दे लाल दे कोल आके अर्ज करदा है, सोहणिया महबूबा मोमना दे विचों सब तो अफजल मोमन कौन है? मोमन सारे ही अफजल ने, आला ने, मुकाम वाले ने, लेकिन सारे तो अफजल मोमन कौन है? मेरे पाक पैगंबर इस्लाम ने फरमाया, मोमना दे विचों अफजल मोमन ओ है जिदा अखलाक सब तो अच्छा है, लैन देन दे मामलात अच्छे ने, रिश्तेदारी करना अच्छा है, सिला रहमी करना अच्छा है, सारे मामलात दे अंदर अच्छा है, ये मोमना दे विचों सब तो अफजल तरीन मोमन है। फिर सवाल करदा है, सोहणिया ये ते इरशाद फरमाओ, मोमना दे विचों सियाणा कौन है? दना बंदा कौन है? मचोर बंदा कौन है? हुण मेरी तेरी नज़र दे अंदर सियाणा दना बंदा होए जिहड़ा बिजनेस करना जानदा, जिहड़ा कारोबार करना जानदा, जिहड़ा लोगां नूं गल करन जिहड़ा तरीका जानदा है गल करन दा। लेकिन मेरे पाक पैगंबर इस्लाम ने की फरमाया? आका फरमांदे ने मोमना दे विचों सब तो दना बंदा, सब तो सियाणा बंदा, अकलमंद बंदा होए जिहड़ा अपनी मौत नूं कसरत नाल याद करदा है, अपनी मौत वास्ते तैयारी करदा है। अल्लाह अकबर कबीरा। इस वास्ते मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गो, ऐ चंद सावां वाली जिंदगी असी इहदी किन्नी फिक्र करने आ, ते जिहड़ी आखरत वाली हमेशा हमेश वाली जिंदगी है उहदा सानू फिक्र ही कोई नहीं। बूट पाए ने, कपड़े चंगे पाए ने, जनाब किधर दी तैयारी है? आंदा मैं ते समुंदरी जा रहा, मेरी ते फैसलाबाद दी तैयारी है, मेरी गुजरां वाले दी तैयारी है। हजरात जिवें तैयारी करना है दूसरे शहर अंदर जाण दी, एवें मौत दी भी तैयारी करिया कर। ऐ जुमा पढ़ना मौत दी तैयारी है, ऐ नमाजा पढ़ना मौत दी तैयारी है, नमाज पढ़ के कुरान खोलना मौत दी तैयारी है, मस्जिद नूं पैसे देना भी मौत दी तैयारी है, सदका और खैरात करना भी मौत दी तैयारी है, इन्ना गर्मी दे दिनां दे अंदर रोजे रखना भी मौत दी तैयारी है। अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अनो एक दिन मदीने बाहर जाते ने, बाहर डेरे ते जाके बह जाते ने, उत्थे जनाब खाना शाना तैयार करते ने, दोपहर का टाइम है, गर्मी का मौसम है। अब्दुल्ला बिन उमर ने नाल चंद साथी बैठे हुए ने, खाना तैयार करन दियां तैयारियां हो रही ने, इधरों नजर पैंदियां ने, एक बकरियां चारन वाला छेड़ू बकरियां चारदा चारदा अब्दुल्ला बिन उमर दे डेरे दे सामने आके रुक जाता है। 3000 बकरियां चारन वाला इको ही मुलाजम है, इको ही गुलाम बकरियां चारन वाला 3000 बकरियां चारदा फिरदा है। अब्दुल्ला बिन उमर दियां नजरां पईयां, कहन लगे ओ साथिया गल सुनना, ये बकरियां दा छेड़ू अब्दुल्ला बिन उमर दे कोल आया। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहन लगे, ऐ 3000 बकरियां कल्ला ही चारदा फिरना है, इंज करना एक बकरी मैनू दे, मैं ज़िबा करके खाना तैयार कर दावा, उहदे विचों खाना मैं तेनू भी दे देंगा। ते ए बकरियां दा छेड़ू बकरियां दा चारन वाला जिहड़ा चरवाहा है, ये कहन लगा अब्दुल्ला बिन उमर, ये बकरियां मेरियां नहीं, ये बकरियां ते मेरे मालक दियां ने। अब्दुल्ला बिन उमर फरमांदे ने, चल साडे नाल बह के खाना ही खा लै। कहन लगा मैं ते रोज़ा रखिया होया है। अब्दुल्ला बिन उमर फरमांदे ने, गर्मी दा शदीद मौसम है, रोज़ियां दा महीना भी कोई नहीं, बकरियां चारन वाला बंदा असी ते एसी चला के भी रोजे नहीं रखते, क्यों? सानू मौत दा फिक्र ही नहीं, मौत भुल गई है। सियाने बंदे गल करते ने ना कि फलां बंदा फलाने ते जुलम करता है, उन्हूं ते मौत भुल गई है, फलां बंदा ज्यादती करता है, उन्हूं मौत
मौत भुल गई है। जितने मुआशरे अंदर गुनाह ने उहदी सब तो बड़ी मेन वजह है सानू मौत भुल गई है। जे मौत याद होए हजरात जीवकार फिर असी गुनाह के करीब ना जाइए। इधर वेख लिया मौत याद है। अब्दुल्ला बिन उमर कहन लगे गर्मी का मौसम है, शदीद गर्मी है, अरब की गर्मी भी बड़ी मशहूर है, तो रमजान का महीना भी कोई नहीं, बकरियां चारण वाला बंदा छेड़ू तो उन्हें रोजा रखिया है। कहन लगा गर्मी तो वाकई बड़ी है पर मैं रोजा रख के कबर वाली गर्मी नू ठंडे ठंडक अंदर तब्दील करन दे आवां, मैं ते आखरत वाली गर्मी नू ठंडक विच तब्दील करन दे आवां। ऐ ओ लोग ने जेड़े आखरत की फिक्र करन वाले ने, जिन्हां दे ज़ेहन अंदर मौत की फिक्र है, आखरत की फिक्र है। हजरत जीवकार इसे वास्ते मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया अपनी हर नमाज न अपनी जिंदगी दी आखिरी नमाज पढ़े बनाया कर, नमाजे फजर पढ़े ए सोच के पढ़िया कर। ओ बंदिया ए जड़ी नमाज पढ़न लगा है ए शायद तेरी जिंदगी दी आखिरी नमाज ही क्यों ना होए। जोर पढ़े ते आखिरी आखिरी समझ के पढ़िया कर, असर पढ़े ते आखिरी समझ के पढ़िया कर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मौत नू कसरत नाल याद करन वाला बंदा, मौत दी कसरत नाल तैयारी करन वाला बंदा जेड़ा है यही सही माने दे अंदर अल्लाह दे हां कामयाब ते कामरान होएगा। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने कयामत वाले दिन जिस बंदे नू जहन्नम दी अग तो बचा लिया ते जन्नत दा दाखला दे दिता, फरमाया फकद फाज, वो बंदा कामयाब ते कामरान हो जाएगा। पता है लगदा ऐ दुनिया की कामयाबी असल कामयाबी नहीं, असल कामयाबी ते आखरत की कामयाबी है, असल कामयाबी ते कबर कामयाबी है। हजरत जीवकार इस वास्ते सानू कबर की तैयारी करनी चाहिदी है। एक कबर की है हजरत जीवकार, एक कबर अंधेरियां दा घर है, एक सप्पां ते ठुमियां दा घर है। आइए जरा गौर करते जाना, मैं कबर दे चंद हवाल तुहाडे सामने बयान करके बात खत्म करा। मेरे पाक पैगंबर अली सलातो वसलाम ने फरमाया जदों बंदा फौत हुंदा है, ये फौत होने वाला या मोमन है या मुनाफिक है, ये फौत होने वाला बंदा या ते नेक या बद, ए फौत होने वाला बंदा जदों फौत हो जाता है एदे रिश्तेदार एदे अजीजो कारब एदी चार पाई नू चुकदे ने कब्रस्तान विच लै जांदे ने, इनू जाके जनाजा पढ़ के कबर अंदर दब जनाब दफना देंदे ने। जदों कबर अंदर दफना के वापस जांदे ने अल्लाह दे फरिश्ते इस मरन वाले बंदे नू उठा के बिठा देंदे ने। सब तो पहली वहशत जिहड़ी मरन वाले बंदे ते मैनू इस अंधेरे देंद्र छड़ के मेरा अबू भी जा रहा है, मैनू इस तनहाइया वाले घर देंद्र छड़ के मेरा वीर भी जा रहा है। और जिन्ना बना एक पल भी नहीं सी लंघदा, अज मैनू इन्हां अंधेरिया अंदर छड़ के जा रहे ने। सब तो पहली वहशत इहदे ते इहो ही आएगी कि मेरे रिश्तेदार मेरे अजीजो घर मैनू छड़ के जा रहे ने। और 70 कदम जदों बंदे दूर जाते ने उहदे कदमां दी चाप कबर वाले नू सुनाई जांदी है। ओदा मकसद की है अल्लाह पाक इस वास्ते कदमां दी आहट सुनांदे ने। ऐ ओ जांदे पई जिन्हां वास्ते चोरियां करदा रहा है, ऐ ओ जांदे पई जिन्हां वास्ते ठगियां करदा रहा है, ऐ तेरे अजीजो कारब तेनू छड़ के जांदे पई जिन्हां वास्ते रिश्वत लैंदा रहा है, जिन्हां वास्ते हलाल हराम की तमीज नहीं सी करदा, ओ तेनू छड़ के जांदे पए ने। कबर वाले नू उठा के बठा दिता जाता है। हजरत जीवकार उठ के बह जाता है। हुण एदी कबर जेड़ी है वह तंग नहीं बल्कि एदी कबर नू खोल दिता जाता है। हदीस पाक दे अल्फाज ने तहदे निगाह दी कबर खोल दिती जाती है, तहदे निगाह कबर चौड़ी कर दिती जाती है, ये उठ के बह जाता है। अल्लाह के नबी फरमाते ने दो फरिश्ते आते ने, इन्हां दियां कालियां सियाह शक्लां होणगियां, इन्हां दे जेड़े दंद ने गाय दे बड़े बड़े सिंगा दी तरह होणगे, इन्हां दियां अखां जिहड़ियां ने ओह तांबे दियां देगां वर्गियां होणगियां, और इन्हां दे काले सियाह रंग होणगे, इन्हां दियां खौफनाक शक्लां होणगियां। इह दो फरिश्ते इस मरन वाले बंदे वल आ रहे होणगे, इक दा नाम मुनकर है ते इक दा नाम नकीर है। इह मरन वाले बंदे वल आ रहे होणगे, इन्हां दा अंदाज़ आउण दा वी बड़ा वहशतनाक होएगा। इंज आए जमीन नू चट दे हो
ਹੋਏ ਆ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ, ਜ਼ਮੀਨ ਖੋਦਦੇ ਹੋਏ ਆ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ, ਜਦੋਂ ਇੰਜ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਣਗੇ। ਇਹ ਮਰਨ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਏ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਡਰੇਗਾ, ਚੀਖੋ ਪੁਕਾਰ ਕਰੇਗਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਵਹਿਸ਼ਤ ਹੀ ਇੰਨੀ ਹੋਏਗੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਕਲਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਡਰਾਉਣੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਇਹ ਮਰਨ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਵੇਖ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੀਵਕਾਰ ਚੀਖਾਂ ਮਾਰਨੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ। ਇਹ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਣ ਕੇ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸਵਾਲ ਕਰਨਗੇ, ਓਏ ਦੁਨੀਆ ਛੱਡ ਕੇ ਆਉਣ ਵਾਲਿਆ, ਮਨ ਰੱਬੂ ਕਾ, ਦੱਸ ਤੇਰਾ ਰੱਬ ਕੌਣ ਏ? ਜੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਮੰਨੀ ਹੋਏਗੀ ਉੱਥੇ ਰੱਬ ਯਾਦ ਆ ਜਾਏਗਾ, ਜੇ ਰੱਬ ਦੀ ਮੰਨੀ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਏਗੀ, ਰੱਬ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ, ਉੱਥੇ ਕਵੇਗਾ ਹਾ ਹਾ ਲਾ ਆਦਰੀ, ਹਾਏ ਮੇਰੀ ਕਮਬਖਤੀ, ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਕੌਣ ਏ? ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਫਿਰ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਮਨ ਨਬੀ ਕਾ, ਤੇਰਾ ਨਬੀ ਕੌਣ ਏ? ਜੇ ਨਬੀ ਦੀ ਤਾਬੇਦਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੋਏਗੀ ਉੱਥੇ ਨਾਮ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਆ ਜਾਏਗਾ, ਜੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਤਾਬੇਦਾਰੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਨਾ ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਦਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰ ਦਿੱਤੀ ਏ, ਕਵੇਗਾ ਹਾ ਹਾ ਲਾ ਆਦਰੀ, ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਕੌਣ ਏ? ਫਿਰ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਮਾ ਦੀਨ ਕਾ, ਤੇਰਾ ਦੀਨ ਕਿਹੜਾ ਏ? ਆਂਦਾ ਹਾ ਹਾ ਲਾ ਆਦਰੀ, ਮੈਂ ਤੇ ਮਸਜਿਦਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਖਾਲਫਤਾਂ ਹੀ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਉਲਾਮਾ ਦੀਆਂ ਮੁਖਾਲਫਤਾਂ ਹੀ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਦੀਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਾਕ ਹੀ ਕਰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਦੀਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਦਿਲ ਦੁਖਾਉਂਦਾ ਹੀ ਆ ਗਿਆ ਵਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਦੀਨ ਕਿਹੜਾ ਏ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦੀਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਇਹ ਝੂਠ ਬੋਲਦਾ ਏ, ਇਹ ਬਕਵਾਸ ਕਰਦਾ ਏ, ਇਹ ਬੜੇ ਬੜੇ ਉਲਾਮਾ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਮੇਰੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਨਬੀ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਆਲਮ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਆ ਕੇ ਕਬਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਦੇ ਰਹੇ, ਮੈਦਾਨੇ ਮਾਸ਼ਰ ਦੀਆਂ ਸਖਤੀਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਦੇ ਰਹੇ। ਇਹ ਜ਼ਾਲਮ, ਇਹਦਾ ਮਸੀਤੇ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਗਦਾ, ਇਹਦਾ ਤੇ ਜਨਾਬ ਚੌਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਾਸ਼ ਦੀਆਂ ਮਹਿਫਲਾਂ ਤੇ ਦਿਲ ਲੱਗਦਾ ਸੀ, ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਬਹਿੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹ ਤੇ ਸ਼ਰਾਬੋ ਕਬਾਬ ਦੀਆਂ ਮਹਿਫਲਾਂ ਜਾ ਕੇ ਸਜਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਇਹ ਤੇ ਉਲਾਮਾ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਇਹ ਤੇ ਦੀਨ ਦੇ ਤਾਲਬਿਲਮਾਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ, ਇਹਦੀ ਕਬਰ ਵੱਲ ਜਹੰਨਮ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਹਦੀਸ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਫਰਿਸ਼ੂ ਮਿਨਨ ਨਾਰ, ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਬਰ ਦਾ ਵਿਛਾਉਣਾ ਹੈ ਉਹ ਅੱਗ ਦਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਅਲਬਿਸੂ ਮਿਨਨ ਨਾਰ, ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲਿਬਾਸ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਅੱਗ ਦਾ ਬਣਾ ਕੇ ਪਹਿਨਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਕਬਰ ਵੱਲ, ਇਹਦਾ ਜਨਾਬ ਜਹੰਨਮ ਦੀ ਤਰਫ ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਵਫਤਾਹੂ ਲਾਹੂ ਅਬਵਾਬੁਮ ਮਿਨਨ ਨਾਰ, ਕਬਰ ਵੱਲ ਜਹੰਨਮ ਦੀ ਤਰਫ ਇੱਕ ਖਿੜਕੀ ਖੋਲ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ, ਗਰਮ ਹਵਾ ਆਏਗੀ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਇਹ ਚੀਖਾਂ ਮਾਰੇਗਾ, ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਰੋਵੇਗਾ, ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਏਗੀ, ਮੇਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ, ਇਹਦੀਆਂ ਚੀਖਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਇਹਦੇ ਤੇ ਤਰਸ ਨਾ ਕਰਿਆ ਜੇ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਚੀਖਾਂ ਮਾਰਦਾ ਏ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਵਾਏ ਇਨਸਾਨਾਂ ਤੋਂ, ਸਵਾਏ ਜਿੰਨਾਂ ਤੋਂ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਇਹਦੀਆਂ ਚੀਖਾਂ ਸੁਣਦੀ ਏ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਅਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਤੋਂ ਪਨਾਹ ਮੰਗਦੀ ਏ। ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਹਰ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਤਸ਼ਦ ਅੰਦਰ ਦੁਆ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਇੰਨੀ ਆਊਜ਼ੂ ਬਿਕਾ ਮਿਨ ਫਿਤਨਤਿਲ ਕਬਰੀ ਵਾਊਜ਼ੂ ਬਿਕਾ ਮਿਨ ਅਜ਼ਾਬਿਨ ਨਾਰ, ਅੱਲਾ ਕਬਰ ਦੇ ਫਿਤਨੇ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪਨਾਹ ਦੇ ਦੇ। ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਅਕਸਰ ਦੁਆ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਇੰਨੀ ਆਊਜ਼ੂ ਬਿਕਾ ਮਿਨ ਫਿਤਨਤਿਲ ਕੁਫਰੇ ਵਾਊਜ਼ੂ ਬਿਕਾ ਮਿਨ ਫਿਤਨਤਿਲ ਕਬਰੇ ਵਾਊਜ਼ੂ ਬਿਕਾ ਮਿਨ ਫਿਤਨਤਿਲ ਫਕਰੇ, ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਕੁਫਰ ਦੇ ਫਿਤਨੇ ਤੋਂ ਵੀ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ, ਮੈਨੂੰ ਗਰੀਬੀ ਦੇ ਫਿਤਨੇ ਤੋਂ ਵੀ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ, ਮੈਨੂੰ ਕਬਰ ਦੇ ਫਿਤਨੇ ਤੋਂ ਵੀ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੀਵਕਾਰ, ਕਬਰ ਵਿੱਚੋਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਇਹ ਚੀਖਾਂ ਮਾਰੇਗਾ, ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਏਗੀ, ਇਹਦੀਆਂ ਚੀਖਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਤਰਸ ਨਾ ਕਰਿਆ ਜੇ। ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਇੱਕ ਹਥੌੜਾ ਫੜ ਲੈਣਗੇ, ਉਹ ਹਥੌੜਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮਿਲ ਕੇ ਨਹੀਂ ਉਠਾ ਸਕਦੀ, ਅਗਰ ਉਹ ਹਥੌੜਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਪਹਾੜ 'ਤੇ ਮਾਰਿਆ ਜਾਏ, ਪਹਾੜ ਵੀ ਰੇਜ਼ਾ ਰੇਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਉਹ ਹਥੌੜਾ ਫੜ ਲੈਣਗੇ, ਇਸ ਜ਼ਾਲਮ ਸ਼ਰਾਬੀ ਕਬਾਬੀ ਬੰਦੇ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਮਾਰਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਇਹਦਾ ਸਿਰ ਰੇਜ਼ਾ ਰੇਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਸਿਰ ਸਹੀ ਸਲਾਮਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ।
ਲਿਆ। ਫਿਰ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਉਹ ਹਥੌੜਾ ਮਾਰਨਗੇ, ਇਹਦਾ ਫਿਰ ਸਿਰ ਰੇਜ਼ਾ ਰੇਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਹੱਤਾ ਕਿ ਚੀਖਾਂ ਮਾਰੇਗਾ, ਰੋਏਗਾ, ਕੁਰਲਾਏਗਾ। ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਏਗੀ, ਮੇਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤੋ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਤਰਸ ਨਾ ਕਰਿਆ ਜੇ, ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਹੋਰ ਇੱਕ ਅਜ਼ਾਬ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਉਹ ਅਜ਼ਾਬ ਕੀ ਆਏਗਾ? ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ 70 ਸੱਪ ਹੋਣਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ 70 ਸੱਪਾਂ ਦੇ 7-7 ਡੰਗ ਹੋਣਗੇ। ਇੱਦਾਂ ਦੇ 70 ਸੱਪ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੁਸੱਲਤ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ, ਯਾਨੀ 70 ਸੱਪ ਹੋਣ, ਇੱਕ ਸੱਪ ਦੇ 7 ਦੰਦ ਹੋਣ। ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਜ ਦੇ 99 ਮਜਮੂਏ ਸੱਪਾਂ ਦੇ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਮੁਸੱਲਤ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ, ਇਸ ਜ਼ਾਲਮ ਨੂੰ ਡੰਗ ਮਾਰਨਗੇ, ਇਹ ਰੋਏਗਾ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸੱਪ ਇਤਨੇ ਜ਼ਹਿਰੀਲੇ ਹੋਣਗੇ, ਇਤਨੇ ਜ਼ਹਿਰੀਲੇ ਹੋਣਗੇ। ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਇੱਕ ਸੱਪ ਜਾਂ ਇੱਕ ਠੂਆ ਇੱਕ ਬਿੱਛੂ ਕਬਰ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਮੂੰਹ ਜ਼ਮੀਨ ਵੱਲ ਫੂਕ ਮਾਰ ਦੇਵੇ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਸਬਜ਼ਾ ਉੱਗਣਾ ਹੀ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਏ। ਇਤਨੇ ਜ਼ਹਿਰੀਲੇ ਸੱਪ ਔਰ 99 ਸੱਪ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੁਸੱਲਤ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ, ਜਿਹਨੇ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ, ਸਦਕਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਰੋਜ਼ੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖੇ, ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਨੇਕੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀਆਂ। 99 ਸੱਪਾਂ ਦਾ ਮਜਮੂਆ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮੁਸੱਲਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਹਜ਼ਰਾਤੇ ਜ਼ੀਵਕਾਰ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਕਰ ਲਓ, ਅਗਰ ਇਸ ਬੰਦ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕਹਿ ਦੇਵੇ ਮੌਲਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਉਸ ਬੰਦ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੱਪ ਵੜਿਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਬੰਦਾ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਝੂਠਾ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਸੱਪ ਵੜਿਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਮਰੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਦਾਖਲ ਹੋਣਾ ਜਦ ਤੱਕ ਸੱਪ ਬਾਹਰ ਨਾ ਨਿਕਲੇ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਝੂਠਾ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅੱਗੇ ਝੂਠ ਬੋਲਦਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਸ਼ਾਇਦ ਸੱਚ ਬੋਲਦਾ ਹੋਏ, ਮੇਰੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਸੱਪ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਵੜਿਆ ਹੋਏ। ਇੱਕ ਝੂਠੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਇਤਮਾਦ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਜਿਸ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਨ ਨਜਮੀ ਜ਼ਾ ਹਵਾ ਮਾ ਜ਼ੱਲਾ ਸਾਹਿਬੁਕੁਮ ਵ ਮਾ ਗਵਾ, ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਰੱਬ ਬੋਲਣਾ ਉਦੋਂ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਬੋਲਦਾ ਹੈ। ਸਾਦਕ ਤੇ ਅਮੀਨ ਨਬੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਕਬਰ ਅੰਦਰ 99 ਸੱਪ ਬੇਨਮਾਜ਼ੀ ਬੰਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੁਸੱਲਤ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ, ਤੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? ਅਗਰ ਤੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੋਏ, ਇਤਮਾਦ ਹੋਏ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨਾ ਬਣ ਜਾਏ, ਸਦਕਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਨਾ ਬਣ ਜਾਏ, ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਛੋੜਨ ਵਾਲਾ ਨਾ ਬਣ ਜਾਏ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ, ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਤੰਬੀਹ ਫਰਮਾਈ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਅਕਸਰੋ ਹਾਜ਼ਿਮਿਲ ਲਜ਼ਤ ਯਾ ਨਿਲ ਮੌਤ। ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੌਤ ਨੂੰ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਯਾਦ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਮੌਤ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਹਜ਼ਰਾਤੇ ਜ਼ੀਵਕਾਰ, ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਇਸ ਬਾਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਕੁੱਲੂ ਨਫਸਿਨ ਜ਼ਾਇਕਾਤੁਲ ਮੌਤ ਵਾ ਇਨਮਾ ਤੁਵਫਾਉਨਾ ਉਜੂਰਾਕੁਮ ਯੌਮਲ ਕਿਆਮਾ ਫਮਨ ਜ਼ੁਹਜ਼ਿਹਾ ਅਨਿਨ ਨਾਰ ਵਾ ਉਦਖਿਲਲ ਜੰਨਤਾ ਫਕਦ ਫਾਜ਼ ਵਾ ਮਲ ਹਯਾਤੁ ਦੁਨੀਆ ਇਲਾ ਮਤਾ ਉਲ ਗੁਰੂਰ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ, ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਰੱਬ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਟਲ ਫੈਸਲਾ ਹੈ, ਮੌਤ ਹਰ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਰਵੇਗੀ, ਮੌਤ ਹਰ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਰਵੇਗੀ। ਸਿਆਣਾ ਤੇ ਦਨਾ ਬੰਦਾ ਹੋਏ, ਅਕਲਮੰਦ ਬੰਦਾ ਹੋਏ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਬਰ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅਮਲਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਕੋਈ ਕਰ ਲੈ ਸਮਾਨ ਤੂੰ, ਅਮਲਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਕੋਈ ਕਰ ਲੈ ਸਮਾਨ ਤੂੰ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਛੱਡ ਜਾਣਾ ਬੰਦਿਆ ਜਹਾਨ ਤੂੰ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਛੱਡ ਜਾਣਾ ਬੰਦਿਆ ਜਹਾਨ ਤੂੰ, ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਤੇਰਾ ਦਾਣਾ ਪਾਣੀ ਮੁੱਕ ਜਾਣਾ ਏ, ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਅਬਾਵਿਆ ਤੂੰ ਮਿੱਟੀ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਏ, ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਤੇਰਾ ਦਾਣਾ ਪਾਣੀ ਮੁੱਕ ਜਾਣਾ ਏ, ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਅਬਾਵਿਆ ਤੂੰ ਮਿੱਟੀ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਏ। ਆਕੜ ਏਕਾ ਦੀ ਦੱਸ ਮਾਣ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦਾ, ਮੌਤ ਅੱਗੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਚੱਲਦਾ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਆਏ ਨੇ ਮੌਤ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਸਾਰੇ ਹੀ ਹਾਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਹੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਨਬੀ ਮੂਸਾ ਦੇ ਕੋਲ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਆਉਂਦਾ ਰੂਹ ਕਬਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਆ
के इजाजत मंगता है। मैं अल्लाह की तरफों तुहाड़ी रूह कबज करने वास्ते आया। जनाबे मूसा अलैहि सलाम जलाली तबीयत दे मालिक ने उहदे चेहरे ते थप्पड़ मारे आए। अल्लाह का फरिश्ता अल्लाह को शिकायत लैके जाता है, अरशां वाले रब्बा तेरा नबी ते मौत नूं पसंद ही नहीं करता। अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाबे मूसा अलैहि सलाम दे कोल दोबारा अल्लाह का फरिश्ता आया, आके अर्ज करता है अल्लाह दे नबी जी अगर तुसी जमीन ते होर चंद रोज जिंदा रहना चाहते हो एक बैल दी कंड ते हाथ रख लो, जिन्ने वाल तुहाडे हाथ दे थले आउणगे तुहाडी उन्ने साल उम्र वध जाएगी। मूसा नबी फरमांदे ने फिर की होएगा, फिर भी मौत ही होएगी। मूसा नबी आंदे ने जे फिर भी मौत है ते फिर हुणे ही मैं जाण वास्ते तैयार हाँ। यानी मौत ने नबियां नूं भी नहीं छड्या। दसो ना हजरत इब्राहिम अली सलाम किथे ने, दसो ते सही ना इस्माईल अली सलाम किथे ने, 80,000 नबियां दा बाप जनाबे इब्राहिम अली सलाम किथे ने, मेरे पाक पैगंबर अली सलाम किथे ने, हजरत सिद्दीक उमर किथे ने, हजरत उस्मान किथे ने, हजरत अली उल मुर्तजा किथे ने, 144,000 सहाबा दे विचों कोई भी नजर नहीं आ रहा। पता लगता है मौत ने किसे नूं छड़िया भी नहीं ते छड़ना भी कोई नहीं। हर जान ने मौत दा जायका चखना है, हर नफ्स ने मौत दा जायका चखना है। इस वास्ते शायर कहिंदा है आकड़े कादी दस माण केड़ी गल दा, मौत अगे किसे दा भी जोर नहीं ओ चलदा, मौत अगे किसे दा भी जोर नहीं ओ चलदा। एहो मिट्टी छावां ते गदावां दा ठिकाणा है, एहो मिट्टी छावां ते गदावां दा ठिकाणा है। मिट्टी दे अभाव या तू मिट्टी विच जाना है, मिट्टी दे अभाव या तू मिट्टी विच जाना है। जिन्हां ने हयाती सारी साथ नहीं सी छोड़िया, जिन्हां ने हयाती सारी साथ नहीं सी छोड़िया, उन्होंने भी अज मुख तेरे वालों मोड़िया, उन्होंने भी मुख अज तेरे वालों मोड़िया। अपने पराया तेनों कल्ले छड़ जाना है, मिट्टी दे अभाव या तू मिट्टी विच जाना है, मिट्टी दे अभाव या तू मिट्टी विच जाना है। हाफज नकम्मे आ औकात की तेरी है, हाफज नकम्मे आ औकात की तेरी है, एक दिन बनना तू खाक दी डेरी है। और जेड़े दिन मौत तेरा कुंडा खड़काना है, जेड़े दिन मौत तेरा कुंडा खड़काना है, मिट्टी दे अभाव या तू मिट्टी विच जाना है। और कबर दी तैयारी वास्ते सब तो अमल बड़ा अमल जेड़ा है वो है तू शिरक तो बेजार हो जा, तौहीद वाले पासे आ जा, बिदत नूं छोड़ दे, सुन्नत वाले पासे आ जा। अल्लाह वाले नाल अपना प्यार पाला, अल्लाह वाले नाल अपनी मुहब्बत पाला। आ मैं तेनू एक बीबी का एक वाकया सुना देवा, तेरा मेरा ईमान ताज़ा हो जाए। ये फिरौन दी बीवी है, नाम सैयदा हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। जनाबे मूसा अलैहि सलाम दी दावत दे बारे पता लग्या, नबी मूसा ने दावत दिती है एक अरशां वाले रब दी इबादत कीती जाए। बीबी आसिया ने भी कलमा पढ़ लिया है। मैं दसन लगा कि मौत की तैयारी किवें कीती जांदी है और जन्नत दे हुसूल वास्ते अगर बंदे नूं अपनी जान भी कुर्बान करनी पवे, बंदे नूं दरेग नहीं करना चाहिदा, क्योंकि ये दुनिया फानी है। हजराते जीवकार अज नहीं ते कल मौत ते आउणी आउणी है, लेकिन जिहड़ी आखरत वाली जिंदगी है वह कदे भी खत्म नहीं होण वाली। कबर तो सफर शुरू होएगा, अंजाम जन्नत होएगा या अंजाम जहन्नम होएगा। मेरे दोस्तों मेरे बुजुर्गो आइए गौर करते जाना, यह दुनिया की चंद दिन की जिंदगी है। असी किन्ना फिक्र करने आ, किन्ना हिसाबो किताब लाने आ, लेकिन वह जिंदगी जिहदा शुमार ही कोई नहीं, ना दिनों का शुमार है, ना रातों का शुमार है, ना महीनों का शुमार है, ना सालों का शुमार है, शुमार ही कोई नहीं। उदों ते मौत नूं भी मौत आ जानी है, मौत आउणी कोई नहीं। हमेशा हमेशा रहण वाली जिंदगी वास्ते असी सोचिए किन्नी क तैयारी करने आ, किन्नी क मेहनत करने आ,
किन्नी को कोशिश करने आ, नसीबा वाले वो लोग ने जिहड़े दुनिया दे अंदर आखिरत वास्ते कुछ बना जांदे ने, कुछ कमा जांदे ने, कुछ कर जांदे ने। हजरत जीवकार आईए जरा गौर करते जाना, ये सनफे नाजक बीबी है, एक औरत है, ते फिर औरत भी कोई आम नहीं। आम अगर किसी की कोई बीवी होवे, कलमा पढ़ लवे, इतना रौला नहीं बनता। ये वक्त दे हुक्मरान की बीवी है, और हुक्मरान भी होए जिहड़ा कहिंदा है आना रब्बुकुम आला, मैं सब तो बड़ा रब, मैनू पूजो। ओदी बीवी ने कलमा पढ़िया, मुसलमान बन गई। इस फिरौन बेईमान नूं पता लग्या ये जालम खिंजीर जिहड़ा है ये आ जांदा है, ते बीबी आसियां नूं आके आंदा है, खर दी तू बीवी हो के सजदा नहीं करेंगी, वेख लई मेरे कोलों तकलीफां तू जरेंगी, जिसम विच मेखां ठोकां तड़फ दी मरेंगी, किसे छुड़ाना तेनू नाई। ते ऐ कहन लगा नी आसिया, मैं सुनिया कलमा पढ़ लिया है, ते बीबी आसिया फरमांदियां ने मैं कलमा पढ़ लिया है, मैं मुसलमान बन गई हाँ, हुण मैं इस दीन नू छड़ना कोई नहीं। ए फिरौन जालम बेईमान कहन लगा नी आसिया, मूसा दे दीन नू छड़ दे, चंगी रह जाएंगी, कामयाब हो जाएंगी। ए वेख ते सही ना आ नौकर चाकर फिरन डए ने, ए गुलाम तेरे वास्ते ने, ए बगात महल्लात तेरे वास्ते ने। ते बीबी आसिया फरमांदियां ने मैं इन्हां महल्लां नूं की करना है, जिन्हां महल्लां दे विचों मैनूं अल्लाह दी तौहीद दी खुशबू नहीं आउंदी। ते हजरत आसिया फरमान लगदियां ने मैं कलमा पढ़ लिया है, हुण दुनिया दी कोई ताकत भी मैनूं मेरे ईमान तो फेर नहीं सकदी। ए सालम बेईमान जिहड़ा है, हजरत आसिया रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत जीवकार एक दीवार दे नाल लटका देंदा है, ते हजरत आसिया नूं कहण लगा नी आसिया अजे भी मूसा दा दीन छड़ दे, वगरना मैं पत्थर सुट के तेनू खत्म कर देवांगा। हजरत आसिया फरमांदियां ने मैं जदों कलमा पढ़िया सी अपनी जान नूं अपनी हथेली ते रख के पढ़िया सी, हुण दुनिया दी कोई ताकत भी मैनू अल्लाह दे दीन तो दूर नहीं कर सकदी। ए जालम जिहड़ा है ये बीबी आसिया ते पत्थर सुटना चाहुंदा है, बीबी आसिया ने इंज करके आसमान वल मूंह कीता है, ते फरमांदियां ने रब्बे बनेली इंदा कबीतन फिल जन्ना, अल्लाह जन्नत दे अंदर मेरे वास्ते एक महल तैयार कर दे। हजरत जीवकार हजरत आसिया ने आसमान वल चेहरा कीता है, अल्लाह पाक ने दुआवां सुन लईयां ने, सारे पर्दे हटा के अल्लाह पाक ने बीबी आसिया नूं दुनिया ते जन्नत विखा दिती है। बीबी आसिया ने जन्नत वेखी है, मुस्करा पैंदियां ने। ए जालम कहन लगा आसिया कमली हो गई है, ए ते पागल हो गई है, दीवानी हो गई है, मैं मारन दे प्रोग्राम बना रहा वा, ए अगों हस हस के विखांदी है। पर इस जालम नूं की पता जिन्हों रब दा जन्नत नजर आ जाए उन्हों दुख याद ही कोई नहीं रहिंदे। इस वास्ते मेरे आका ने फरमाया जो बंदा कबर अंदर जाता है, जो इनू जन्नत की हवा मिलती है, अल्लाह कहिंदे ने दस मेरे बंदे दुनिया ते कोई दुख वेखे आई, कहिंदा अल्लाह मैनू ते पता ही नहीं दुख हुंदा की है, सारी जिंदगी दुखां अंदर बीमारियां अंदर परेशानियां अंदर झूठे मुकदमात के अंदर गुजार देंदा है। जन्नत की हवा का एक झोंका लगता है, कहिंदा मैं ते दुख वेखिया ही कोई नहीं। इस तरह इसे एसी अंदर बैठ के भी रब दियां ना फरमानियां करन वाला, बंद कमरिया के अंदर बह के फहाशी उरियानी के प्रोग्राम वेखण वाला, सारी जिंदगी ऐशो इशरत करन वाला, जो कबर अंदर जाएगा जहन्नम की अग का हवा का एक झोंका लगेगा, कहेगा अल्लाह मैं ते दुनिया ते कोई सुख वेखिया ही नहीं, मैं ते दुनिया की जिंदगी भी दुखां अंदर गुजार के आ गया। इस वास्ते मेरे दोस्तों मेरे बुजुर्गों, कामयाबी कामरानी असल कामयाबी ते कामरानी दुनिया वाली नहीं बल्कि आखरत वाली कामयाबी है। इस वास्ते सियाणा ते दना बंदा होए जिहड़ा अपनी आखरत वास्ते तैयारी करदा। ते मौलना गल बड़ी प्यारी करदे ने, आंदे ने कबर नूं डीका नित, आखरी गल्लां कबर नूं डीका नित रहिंदियां ने तेरियां, मौत घर तेरे रोज मार दिए फेरियां, कबर नूं डीका नित रहिंदियां ने तेरियां,
मौत घर तेरे रोज मार दिए फेरिया। कल्ला इथे आया सी ते कल्ला इथो जाना है, दिया पुत्ता तेरे आना कम तेरे आना है, जिन्ना लई तू दिन राती करे हेरा फेरिया, मौत घर तेरे रोज मार दिए फेरिया। अपना भरोसा नहीं तेरा गड़ी पल दा, करना है मान बला दस केड़ी गल दा, तेरिया ते सावां भी नहीं बंदे आए तेरिया, मौत घर तेरे रोज मार दिए फेरिया। मान कानू करना है हुसन ते जवानी दा, मान कानू करना है हुसन ते जवानी दा, जिंदगी है तेरी जिवें बुलबुलाए पानी दा, खत्म कर जाना तेनू मौत दियां हनेरिया, मौत घर तेरे रोज मार दिए फेरिया। एवें कानू चले आ जहान सारा मल्ले आ, एवें कानू चले आ जहान सारा मल्ले आ, खाली हाथ जावेगा जदों इथों चले आ, खाली हाथ जावेगा जदों इथों चले आ, मज्जां गावां इथे रह जानियां लवेरियां, मौत घर तेरे रोज मार दिए फेरियां। उड जाना पंछी जेड़ा तेरे विच बोलदा, उड जाना पंछी जेड़ा तेरे विच बोलदा, कौड़ी भी नहीं मुल पैना तेरे खाली खोल दा, कौड़ी भी नहीं मुल पैना तेरे खाली खोल दा, खत्म कर जाना तेनू मौत दियां हनेरियां, मौत घर तेरे रोज मार दिए फेरिया। भला नहीं जे हुंदा ते बुरा भी ना कर तू, नेकी नहीं जे हुंदी ते गुनाह भी ना कर तू, बदियां दे नाल अपनी झोली नू ना भर तू, बदियां दे नाल अपनी झोली नू ना भर तू, सचियां ने गल्लां हाफिज सबे तेरियां, मौत घर तेरे रोज मार दिए फेरियां। अल्लाह दे कोल दुआ है अल्लाह ताला सानू आखरत दी तैयारी करन दी तौफीक अता फरमाए, अल्लाह सानू इस मौत वास्ते कबर वास्ते मैदान माशर वास्ते अल्लाह ताला सानू ज़्यादा तो ज़्यादा नेक अमाल करके तैयारी करन दी तौफीक अता फरमाए। और जितने भी बुज़ुर्ग इस एक महीने के अंदर तकरीबन चार शेखुल हदीस, चार आलम दीन, बड़े मुल्क दे माया नाज आलम दीन दुनिया तो चले गए ने, हज़रात ज़ीवाकार जे वो चले गए ने, असी भी चले जाना है, असी अपने अमाल नेक बनावांगे, नेक करांगे, कबर अंदर कामयाबी दा कामरानी दा जरिया बन जाणगे। अल्लाह दे कोलों दुआ है अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।